मैं हूँ इंडियन आर्मी का हेलीकॉप्टर और है किसी में हिम्मत जो मेरा मुकाबला कर सके। ओ बेटे थोड़ा कम बोला कर, ठीक है? मैं पाकिस्तानी हेलीकॉप्टर हूँ, पाकिस्तानी हेलीकॉप्टर। अच्छा बेटे तो चल आज देखते हैं किसमें कितना है दम। हाँ चल आज देख ही लेते हैं। मैं हूँ इंडिया से, इसीलिए इंडिया वाले लाइक और सब्सक्राइब करो, नहीं तो मेरी आज बेइज्जती हो जाएगी। वो तो आज तेरी बेइज्जती होकर ही रहेगी। वैसे मैं पाकिस्तान से हूँ। अच्छा बेटा मैं डबल इंजन के साथ आता हूँ और मैं 2x990 SHP का पावर देता हूँ। ओ भाई तेरा इंजन तो बहुत ही पावरफुल है यार। बेटा इंडियन आर्मी का हेलीकॉप्टर हूँ, इतना पावर तो होगा ही। वैसे तेरा कितना है? मेरा इंजन तो सिर्फ 700 bhp का पावर देता है। अच्छा मेरी टॉप स्पीड है 487 किलोमीटर प्रति घंटा। और तेरी कितनी है? मेरी टॉप स्पीड तो 250 किलोमीटर प्रति घंटा है। अच्छा बेटा वैसे तेरी प्राइस कितनी है? मेरी प्राइस तो 190 करोड़ है। और सर आपकी? बेटा मेरी प्राइस में तो तेरा पूरा पाकिस्तान जाएगा, क्योंकि मेरी प्राइस है 325 करोड़ रुपए। तो दोस्तों अगर हम दोनों की फाइट हो जाए तो कौन जीतेगा? आप लोग कमेंट में बताओ।